हेलो किड्स, आज हम क्लास 4th की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड का सेकंड लेसन करेंगे। नेहाज अलार्म क्लॉक। नरेटर होता है जो कहानी को बताता है। रिंग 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 ऑफ गोज़ द अलार्म क्लॉक एट 6 इन द मॉर्निंग। रिंग रिंग की आवाज़ से सुबह 6 बजे अलार्म क्लॉक बज उठी। नेहा मेक्स अ फेस एंड कवरिंग हर ईयर्स विद अ पिलो। नेहा ने अजीब सा मुंह बनाया और अपने कानों को एक पिल्लो के नीचे कवर कर लिया। स्नगल अंडर द वार्म ब्लैंकेट। स्नगल होता है सटकर सोना। स्नगल अंडर द वार्म ब्लैंकेट मतलब उसने अपने आप को कंबल के अंदर सटकर वो सो गई। बट शी नोज शी हैज़ टू गेट अप। पर उसको पता था कि उसको उठना ही पड़ेगा। शी मटर्स टू हर सेल्फ। अब वो अपने आप में कुछ बड़बड़ाने लगी। मटर्स होता है बड़बड़ाना। नेहा, दिस अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग्स एट 6 एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड। ये अलार्म क्लॉक हमेशा 6 बजे बज उठती है और मुझे बेड से उठना पड़ता है। इट्स सो अनफेयर। ये बहुत बुरी बात है। ओह, हाउ आई वुड लव टू स्लीप अ लिटिल लॉन्गर इन द मॉर्निंग। मुझे कितना पसंद है सुबह देर तक सोना। आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट इट्स जॉब समटाइम्स। मैं विश करती हूँ कि ये जो घड़ी है ये अपना जॉब जो है वो भूल जाए, मतलब बजना भूल जाए। नरेटर, समथिंग फॉल्स नेहा स्माइल्स मतलब कुछ गिरा और नेहा मुस्कुराने लगी। नेहा नेहा बोल रही है, ओ माई क्लॉक हैज़ फॉलन। ओ मेरी घड़ी नीचे गिर गई। हाउ हैप्पी आई एम। मैं कितनी खुश हूँ। टुमारो आई कैन गेट अप लेट। कल मैं लेट उठूँगी। नरेटर, नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नो अलार्म सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स। अगली सुबह क्या हुआ कि अलार्म क्लॉक नहीं बजी तो नेहा सोई रही। द स्मॉल चर्पी बर्ड्स विच कम टू द विंडो सिल एवरी मॉर्निंग फाइंड नेहा स्टिल स्लीपिंग। छोटे छोटे बर्ड्स नेहा की कमरे की खिड़की से, विंडो सिल होती है कमरे के नीचे, खिड़की के नीचे की जो जगह होती है उसको बोलते हैं विंडो सिल, उसमें से नेहा के रूम में आए और उन्होंने देखा कि नेहा अभी तक सोई हुई है। बर्ड्स, अब बर्ड्स बोल रहे हैं, वेकअप डियर वेकअप फास्ट मतलब जल्दी जल्दी उठ जाओ प्यारी, जल्दी जल्दी उठो। नरेटर, नेहा गेट्स अप विद अ स्टार्ट। अब नेहा उठ गई। नेहा, ओ नो इफ़ इट्स नॉट द अलार्म क्लॉक इट्स दीज बर्ड्स। अगर अलार्म क्लॉक नहीं बजी तो ये पंछी मुझे उठाने आ गए। वाई डोंट दे लीव मी अलोन। ये मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ देते। नरेटर, इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम ट्रू। नरेटर कह रहा है कि हालांकि ये विश भी नेहा की सच हो गई। द नेक्स्ट मॉर्निंग देर इज़ नॉट ओनली नो अलार्म क्लॉक, देर आर नो बर्ड्स ईदर, बट देर इज़ सम वन एल्स हु डज़ नॉट वॉन्ट हर टू मिस द स्कूल बस। हालांकि ये विश भी नेहा की पूरी हो गई। तो अगले दिन क्या हुआ कि कोई अलार्म क्लॉक नहीं बजी, कोई बर्ड्स उसको उठाने नहीं आए, पर कोई था जो ये नहीं चाहता था कि वो अपनी स्कूल बस मिस कर दे। कैन यू गेस हु इट इज़। क्या आप गेस कर सकते हो कौन है ये। द बिग ब्राइट सन, बड़ा चमकदार सूरज जो सुबह सुबह हमें उठाने आता है। ही फिल्स नेहाज रूम विद अ वार्म स्माइल। उसने नेहा के रूम को एक बहुत खूबसूरत गर्माहट भरी मुस्कुराहट के साथ भर दिया। मतलब उसकी चमकदार रोशनी जो थी वो नेहा के रूम में आ रही थी। नेहा, ओ माई आइज़ नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप, वाई कांट ही लेट मी बी। अब नेहा कह रही है कि ओ मेरी आँखें, अब ये सूरज जो अब मुझे उठाने आया है, क्यों नहीं ये मुझे अकेला छोड़ देता। नरेटर, इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम ट्रू। नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज़ बिहाइंड द क्लाउड्स सो नेहा स्नॉट टिल शी हेयर्स हर मदर्स वॉइस। हालांकि ये विश भी नेहा की पूरी होगी। तो अगले दिन क्या हुआ कि जो सूरज था वो क्लाउड्स के पीछे छुप गया। सो नेहा जो थी वो तब तक सोई रही जब तक कि उसकी माँ की आवाज़ उसके कानों में नहीं पड़ी। मदर, वेक अप स्लीपी हेड यू विल मिस द बस। नेहा की मदर बोल रही है कि जाग जाओ। स्लीपी हेड होता है निद्राग्रस्त, जो सोना बहुत पसंद करते हैं उसको बोलते हैं स्लीपी हेड। जाग जाओ वरना तुम स्कूल मिस कर दोगी। नेहा, ओ नो वाई डज मदर हैव टू वेक मी अप। अब नेहा बोल रही है कि माँ मुझे उठाने क्यों नहीं आई। नरेटर, देयर इज़ नो एस्केप नाउ। नेहा गेट्स अप एंड गेट्स रेडी। अब नरेटर बोल रहा है कि अब बचने का कोई तरीका नहीं था। नेहा उठी और तैयार होने लगी। कैन यू इमेजिन वट हैपन्स द नेक्स्ट डे। क्या आप इमेजिन कर सकते हो कि अगले दिन क्या हुआ। नेहा वेक्स अप विद अ स्टार्ट, हर वॉच से इट इज़ 6 o'clock, शी कॉल्स आउट टू हर मदर।
नेहा वेक्स अप विद अ स्टार्ट, मतलब नेहा वहाँ एक शुरुआत के साथ उठी, जैसे वो सुबह 6 बजे उठती थी वैसे ही उठी। हर वॉच से इट इज़ 6 o'clock, उसकी घड़ी ने उसको कहा कि 6 बज गए हैं, सो उठ जाओ। शी कॉल्स आउट टू हर मदर, उसने अपनी माँ को आवाज़ लगाई। नेहा, माँ हु वॉक मी अप टुडे, नेहा बोल रही है कि माँ मुझे किसने उठाया। नरेटर, मदर स्माइल्स, नरेटर बोल रहा है कि माँ जो है वो मुस्कुरा रही है। मदर, हु एल्स, यू ऑफ कोर्स, माँ बोल रही है कौन हो सकता है, तुम ही हो सकती हो। नेहा, बट आई वाज स्लीपिंग, हाउ कुड आई, अब नेहा बोल रही कि मैं तो सोई थी, फिर मैं कैसे हो सकती हूँ। मदर, नॉट टेल मी वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट 1 in the afternoon, तो मुझे तुम बताओ कि तुम हर दोपहर को 1 बजे अपना लंच क्यों करती हो। नेहा, आई फील हंग्री। मदर, वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट, तो तुम हर रोज़ रात 9 बजे क्यों सो जाती हो। अब नेहा कह रही है बिकॉज आई फील स्लीपी, क्योंकि मुझे नींद आ रही होती है। मदर, देयर इज़ अ क्लॉक इन साइड यू विच टेल्स यू व्हेन टू ईट, व्हेन टू स्लीप एंड व्हेन टू वेक अप, एक घड़ी होती है हमारे अंदर, जो आपके अंदर होती है, वो हमें बताती है कि कब हमें उठना है, कब हमें सोना है, कब हमें खाना खाना है, कब हमें जागना है। नेहा, ओ ओ ओ आई बेटर रश नाउ, आई डोंट वांट टू मिस द बस, तो नेहा बोलती है कि मुझे अब लेट नहीं करना है, मैं बस मिस नहीं कर सकती हूँ। तो मदर कहती है रिलैक्स, टुडे इज़ संडे, रिलैक्स करो, आज संडे है। नेहा, ओ ओ ओ। सो बच्चों, ये जो स्टोरी है ये लिखी है गिरिजा रानी अस्थाना ने। इसके न्यू वर्ड्स हैं स्नगल, स्नगल का मतलब होता है सट कर सोना, ठीक है। और मटर्स, मटर्स का मतलब होता है बड़बड़ाना, अपने आप में कुछ बड़बड़ाना। विंडो सिल, जो खिड़की के नीचे की थोड़ी सी जगह होती है उसको बोलते हैं विंडो सिल। रिलैक्स, रिलैक्स का मतलब होता है आराम। सो किड्स, आई होप आपको अच्छे से ये चैप्टर समझ में आ गया, तो अच्छे से घर में पढ़िए, ठीक है। सो थैंक्स एंड हैव अ नाइस डे।